Thanks to all the students and all the participating club for taking this wonderful initiative for diabetes awareness. I think after long time, this type of initiative is taken in the district, and all credit goes to the wonderful leadership of Lion Mukesh Taneja. All the first vice district governor, all the past district governor have participated. It speaks the respect for the Mukesh and respect for the Lion service in our district. So my congratulations once again to all the Lions, Lionesses and Leos. And let us make this diabetic capital diabetic free. Thank you. Diabetic is a slow poison. And our international president program is to make the diabetic free the world. And I heartiest congratulations to leaders like Mukesh Taneja for taking initiative to start with this program. Heartiest congratulations once again to Mukesh Taneja. This is a great initiative taken by our Mukesh Taneja ji with the guidance of all the PDGs, our first VDG, second VDG and Governor ji. इससे डायबिटीज अवेयरनेस बहुत से प्रोग्राम पूरा किया और ये जो पूरा सर्विस वीक उन्होंने लॉन्च किया है इट इज सुपर्ब और इससे लोगों में अवेयरनेस आएगा दे शुड बी वेरी केयरफुल अबाउट द डायबिटीज थैंक यू द इनिशिएटिव डन बाय डीसी डायबिटीज मुकेश तनेजा जी इटसेल्फ इज अ रिमार्केबल इट्स बीन सीन फॉर द फर्स्ट टाइम इन द डिस्ट्रिक्ट एंड आई थिंक इट विल फॉलो फॉर द इयर्स एज वेल सो congratulations to the DC and all the thanks for the all the participating clubs and Leo members and school thank you compliments to Mukesh Taneja ji aur ye jo awareness ka unhone program liya hai ye bahut zaruri hai dosto diabetes ek aisi bimari hai ki acho acho ko malum nahi padti aur jab check karne jate hain to malum padta hai ki 400 diabetes hai 350 diabetes hai to ye awareness ka program lana bahut zaruri hai और उसके लिए मैं मुकेश तनेजा जी को कॉम्प्लीमेंट देता हूँ धन्यवाद देता हूँ मुकेश जी खाली आपके साथ एक ही प्रॉब्लम है कि डायबिटीज़ जो है मीठे की वजह से होता है और तो आप ज़रा मीठा बोलना कम करके करेंगे तो मैं समझता हूँ डायबिटीज़ ऑटोमेटिक कम हो जाएगा बहुत बहुत धन्यवाद This is out of the box thinking and I congratulate Lion Mukesh Taneja and his spouse for coming up with this beautiful rally and all the best for the success of the Diabetes Week. Thank you. Namaskar, main MGF Lion Dr. Arvinder Sandhu. Aaj humne Diabetes Awareness ka mohim kiya hai, campaign kiya hai. Hamare chief guest the, hamare Vice District Governor One Lion Rakesh Chomal ji jinhone isko flag off kiya hai. और इसके विजनरी लीडर हैं लाइन मुकेश तनेजा जी हमारे गवर्नर आज यहाँ पर नहीं आ पाए उनको हम बहुत मिस कर रहे हैं लाइन तावड़ी जी भी आके गए बहुत सारे लाइन्स आए हैं हमारे पिकनिक पे गए हमारे पास डिस्ट्रिक्ट गवर्नर लाइन हसमुख जोबनपुत्र जी लाइन महेश गुप्ता जी हमारे साथ हैं लाइन सुबित संघवी जी हमारे साथ हैं आई एम कमिंग टू इट एंड ये बहुत ही सक्सेसफुल डायबिटीज़ लॉन्च हुआ है ये फर्स्ट टाइम हमारे डिस्ट्रिक्ट में एक डायबिटीज़ सर्विस वीक मनाया जा रहा है इसमें 5 स्कूल्स ने पार्टिसिपेट किया है जिसमें तकरीबन 240 बच्चे हैं दे आर मोर देन 20 टीचर्स एंड 100 के करीब लाइन्स ने आज हमें ज्वाइन किया है और ये बहुत ही सक्सेसफुल है पूरा रास्ता बच्चे स्लोगन लगा कर आए हैं कि लेट्स स्टॉप डायबिटीज़ टुगेदर वी कैन स्टॉप डायबिटीज़ चेक योर ब्लड शुगर लेवल एंड वी विश ऑल द बेस्ट टू एवरीबडी हु इज़ पार्टिसिपेटिंग और डायबिटीज़ एक दिन हम सब कह सकें कि आई हैड डायबिटीज़ अभी मुझे डायबिटीज़ नहीं है Lions International is a 100-year-old organization and every year in all countries, November is the month for diabetes awareness. Today is World Diabetes Day, 14th November, and today in the first time in the history of probably Lions International, our district has organized Diabetes Service Week under the chairman of Diabetes Awareness, Lion Mukesh Taneja. We are very lucky that we had the entire DG team here to be encouraged us. We had students from 4 schools, we had Lions, Lionesses, Leos, citizens, we had banners. And besides this message, which the people could see, all this is going to go in social media so that people are aware they need to check the sugar levels and control their diabetes. Together, we can stop and cure diabetes. Thank you. मैं लायन राकेश चोमल फर्स्ट वाइस डिस्ट्रिक्ट गवर्नर डिस्ट्रिक्ट 323182 जैसा कि डायबिटीज़ के बारे में सभी ने कहा कि डायबिटीज़ एक महामारी की तरह फैल रही है और ख़ास करके विकसित और विकासशील देशों में और विकसित और विकासशील समाज में ये एक महामारी की तरह फैल रही है और हम सभी जानते हैं कि 14 नवंबर जो है वर्ल्ड डायबिटीज़ के तौर पे मनाया जाता है लेकिन हमारे डिस्ट्रिक्ट में हमारे डिस्ट्रिक्ट चेयरपर्सन जो लाइन मुकेश तनेजा है उन्होंने ये आह्वान किया कि क्यों ना हम इसको एक पूरे सप्ताह को डायबिटीज़ अवेयरनेस के लिए मनाया जाए हमारी संस्था के जो मुख्य जो 5 उद्देश्य है जिसके अंतर्गत हमने आह्वान किया है दैट वी वांट टू सर्व 200 मिलियन पीपल एवरी ईयर
और ख़ास करके डायबिटीज़ के लिए हमने एक हमारी संस्था का ग्लोबल कॉज, जो पांच मुख्य ग्लोबल कॉजेज़ हैं उसमें से एक जो है वो डायबिटीज़ है। हमारी प्रेसिडेंट, इंटरनेशनल प्रेसिडेंट का आह्वान है दैट वी वांट टू डायग्नोस एंड वी वांट टू टेक 1 मिलियन पीपल को हमको डायग्नोस करना है, और उस उद्देश्य से ये रैली ना ही सिर्फ इसको जागरूकता के लिए, बिकॉज प्रिवेंशन एक इज़ बेटर देन क्योर जैसा सभी कहते हैं, तो प्रिवेंशन के लिए, ट्रीटमेंट के लिए और अवेयरनेस के लिए जो रैली है, इस सभी को ध्यान में रखते हुए विभिन्न रैलियों का, सेमिनार्स का, वर्कशॉप्स का आयोजन किया गया ये पूरे सप्ताह में। और मेरे जहाँ तक मेरा जानना है कि हमारे डिस्ट्रिक्ट में ये फर्स्ट टाइम एवर, एंड आई कॉल लाइन मुकेश तनेजा ट्रेंड सेटर डेफिनेटली, बिकॉज हमारे डिस्ट्रिक्ट में ये पहली बार किसी डायबिटिक चेयरपर्सन ने ये आह्वान लिया कि पूरे सप्ताह में हम मनाएंगे, और उसके लिए मैं उन्हें बधाई देता हूँ। आज जो इस सप्ताह का जो आयोजन, उद्घाटन जो किया गया है इस रैली के द्वारा, उसमें मेरे ख्याल में तकरीबन 24 से अधिक क्लबों ने इसमें पार्टिसिपेट किया है, अलग अलग स्कूल के बच्चों ने इसमें पार्टिसिपेट किया है कि जहाँ से तक हो सके हम जन जागरण करें। तो मैं इन सारे क्लब्स को, उनके प्रेसिडेंट्स को, सेक्रेटरी को, रीजन चेयरपर्सन और हमारे आदरणीय पास डिस्ट्रिक्ट गवर्नर जो यहाँ पर हैं, मैं सभी को का अभिवादन करता हूँ, और मेरी पूरी शुभकामनाएं लाइन मुकेश तनेजा को देता हूँ, ना ही सिर्फ एक्टिविटी और डायबिटीज़ कमेटी के लिए, क्योंकि वो हमेशा जो भी कमेटी उन्होंने ली है वो उसको पूरे मन से और एक नए इनोवेटिव तरीके से संपन्न करने का उन्होंने प्रयास किया है, और आज भी डायबिटीज़ को जो कर रहे हैं, तो मेरी पूरी शुभकामनाएं उनके साथ में है, और मैं उन्हें बधाई देता हूँ और शुभकामनाएं देता हूँ। थैंक यू सो वेरी मच। सबसे पहले मैं आज वर्ल्ड डायबिटीज़ डे की सबको एक शुभकामनाएँ देता हूँ, और लोगों को ये याद दिलाना चाहता हूँ कि आज हमने जैसे प्रण लिया है लायंस वालों ने सबने मिलके, कि हम इस पूरे सप्ताह में कंट्रोल डायबिटीज़ फॉर योर ओन लाइफ, ये हमारा पूरा प्रण रहेगा जो हम एक हफ्ते भर तक इसको निभाने वाले हैं एक डायबिटीज़ अवेयरनेस सर्विस वीक के लिए। और इसके लिए मैं बधाई देना चाहूँगा रीजन चेयरपर्सन रीजन निहारिका जी और चेतन सूचक जी को, और हमारे पास डिस्ट्रिक्ट गवर्नर्स लाइन महेश गुप्ता जी, हसमुख जौहन पुत्रा, सुवित संघवी, डॉक्टर जयंत पारेख जी, जिन्होंने यहाँ उपस्थित रह के हमें मोटिवेट किया और हमें प्रोत्साहित किया कि हम इससे अच्छे और भी कार्य कर सकें। मुझे बेहद खुशी है कि आज हमारे दोनों वाइस डिस्ट्रिक्ट गवर्नर्स यहाँ मेरे साथ में हैं, तावरी जी और राकेश चौमल जी। हमारे डिस्ट्रिक्ट गवर्नर जी किसी कारणवश आज नहीं है, लेकिन आगे वो हमारे साथ जुड़ने वाले हैं, और आज राकेश चौमल जी ने फ्लैग ऑफ की इस रैली को। हमारा यही नारा है प्रोटेक्ट योर फैमिली, लायंस की भी हमारी अपनी एक फैमिली है, और हम चाहते हैं कि सभी स्वस्थ रहें, तंदुरुस्त रहें और आबाद रहें। सो लव लीव एंड लेट्स लीव आवर लाइफ एंड लेट्स लव आवर लायनिज्म ऑल्सो, एंड आई एम थैंकफुल टू ईच एंड एवरी वन द लायंस क्लब्स, द 24 का क्लब, द मेम्बर्स, दोज हु हैव पार्टिसिपेटेड इन दिस रैली, एज वेल एज द स्कूल्स एंड द टीचर्स, लायन मेम्बर्स from the other areas also, those who have participated. I am thankful to each one of you from the bottom of my heart. And as we have taken the pledge to protect our family, surely we will keep continuing this tradition in the future also. Thank you very much. मैं लायन दिलीप पटवारी। WHO के आंकड़े के अनुसार आज पूरे वर्ल्ड में 412 मिलियन पीपल जो है डायबिटीज से ग्रसित है, और सबसे आश्चर्य की बात यह है कि 46% ऑफ द पॉपुलेशन उनको अभी तक अवेयरनेस नहीं है कि उनको डायबिटीज़ है कि नहीं है। और अगर इसी तरह से ये चलता रहा तो WHO ने एक आंकड़ा दिया है कि बाय 2040 तक ये आंकड़ा पहुंच जाएगा 640 मिलियन पीपल्स। तो इसके लिए जागरूकता बहुत ज़रूरी है, यानी कि अभी हर 11 आदमी पे एक एडल्ट को डायबिटीज़ है पूरे वर्ल्ड में। तो इसकी सबसे अहम ज़रूरत है कि इसकी जागरूकता फैलाई जाए। तो हम लोगों का एक छोटा सा प्रयास है लायंस क्लब का कि इस डायबिटीज़ जो इतने बड़े रूप में पूरे वर्ल्ड में फैलता जा रहा है, उसकी एक छोटी सी हम लोग चेष्टा कर रहे हैं कि जागरूकता फैले लोगों में, और कम से कम उसके क्योर के लिए थोड़ा ध्यान रखें अपने हेल्थ का। थैंक यू। सबसे पहले तो शुभकामनाएं, बहुत बेहतरीन एक प्रयास है विजनरी लीडर लायन मुकेश तनेजा, जो मेरी खुशनसीबी है कि वो मेरे पति भी हैं, और इस मुहिम की तैयारी बहुत टाइम से चल रही थी, और ये बहुत अच्छी बात है कि आज तक लोगों को डायबिटीज़ क्या होते हैं, उसके सिम्टम्स क्या हैं, नहीं पता चल रहे थे।
इस एक रैली के स्टार्ट से हमें ये है कि लोगों में एक्साइटमेंट है, उनमें एक नई उम्मीद है और लोग देख रहे हैं, पूछ रहे हैं, और पूरा वीक जो होगा उसमें डिफरेंट डिफरेंट प्रोग्राम्स हैं। और लेडीज़ को, मैं एक हाउसवाइफ हूँ तो मैं ये चाहती हूँ कि औरत ही इस पूरे घर को संभालती है, तो मेन उसका कार्यभार होता है कि सबको अच्छा डाइट देना। तो इस पूरे प्रोग्राम में, पूरे हफ्ते में जो भी होगा उसमें हमने कुकिंग शो भी रखा है, और ये रैली देख के लेडीज़ भी मोटिवेट हो रही हैं कि यस, हमें डायबिटीज़ क्या है, उसके लिए क्या करना चाहिए। हस्बैंड लोगों को नहीं समझ में आता है, ये वाइफ ही करती है, आपको ये खाना है ये नहीं खाना है, तो हस्बैंड से पहले वाइफ को समझना चाहिए व्हाट इज़ डायबिटीज़, उसको क्या देना है, क्या खाना है, क्या करना है। सो आई रिक्वेस्ट एवरी वुमेन, अपने घर को, समाज को बेहतरीन बनाने से पहले घर बेहतरीन बनाएं, समाज को स्वस्थ करने से पहले घर को स्वस्थ करें, और घर की स्वस्थ तब होगा जब हम सब अच्छा खाएंगे, अच्छा पिएंगे और अच्छा सोचेंगे। थैंक यू, गॉड ब्लेस यू ऑल।